नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल द फार्मा गाइड में आपका स्वागत है। और मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक ऐसा सिरप जिसका नाम है मोंटीकॉप। यह मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाया गया है। इसके फार्मूले की बात करें तो इसमें 2 फार्मूले होते हैं, मोंटेलोकास्ट एंड लेवोसिट्रेजिन हाइड्रोक्लोराइड। यह एक एंटी एलर्जिक सिरप होता है। इसकी प्राइस की बात करें तो ये 46 mRP में आता है। 30 ml में सिरप होता है ये। अगर आपके बच्चों में नाक बंद हो, नाक से पानी बह रहा हो, खांसी हो, सर्दी हो, किसी भी प्रकार की एलर्जी हो, तो आप इन सभी कंडीशनों में इसका इस्तेमाल करा सकते हैं। इसको देने का तरीका, रात को सोते समय आप इसे पिला सकते हैं।